Hello, dear children. Today we will read vowels. आज कौन सा vowels पढ़ेंगे हम? ई vowels की स्पेलिंग्स पढ़ेंगे. ओके, आपकी जो बुक है लेसन 4 वो वाला हम पढ़ेंगे आज. चलिए शुरू करते हैं. बोलिए. NET नेट. इसमें देखिए हम ई वोवल्स पढ़ रहे हैं तो बीच में क्या आ रहा है? ई. BED बैड. इसमें भी देखिए क्या आ रहा है बीच में? ई. NEST नेस्ट. इसमें देखिए एन के बाद में क्या आ रहा है? ई. BELL बेल. इसमें भी बीच में कौन सा वोवल्स आ रहा है? ई. PEN पेन. इसमें भी कौन सा वोवल्स आ रहा है? ई. TEN टेन. इसमें भी देखिए कौन सा वोवल्स आ रहा है? ई. EGG एग. इसमें कौन सा वोवल्स है? ई. ये स्पेलिंग कहाँ से स्टार्ट हो रही है? ई से. HEN हैन. इसमें कौन सा वोवल्स है? ई. ओके, आप लोगों को भी इसे रीड करना है और इसे लर्न करना है. चलिए अब इसकी एक्सरसाइज करते हैं. आप अपनी मिरेकल वाली बुक निकाल लीजिए जिसमें हमने वोवल्स ए की एक्सरसाइज करी थी. वैसे ही हम आज एक्सरसाइज करेंगे वोवल्स ई की. देखिए कौन सा पेज नंबर निकालना है इसमें. देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पेज नंबर 16. वो वाला पेज हमको निकालना है. चलिए अब इसकी एक्सरसाइज करते हैं. फर्स्ट पिक्चर किसकी दी हुई है? बेड. तो हम किसकी स्पेलिंग लिखेंगे? बेड की. BED. ये क्या हुआ? बेड. वोवल कौन सा आया? ई. अब है लेग. LEG लेग. इसमें भी कौन सा वोवल्स है? ई. फिर किसकी पिक्चर है? पेन. PEN पेन. इसमें भी कौन सा वोवल्स है? ई. फिर है टेन. TEN टेन. ये टेन है ना. ओके, अब इसमें कौन सा वोवल्स आया? ई. अब है फिलिंग द ब्लैंक्स विद लेटर ई. अब हमको क्या करना है? इसमें ई लिखना है. जैसे हमने वोवल्स ए में करा था, ए लिखा था सब जगह है ना, वैसे ही हम यहाँ पर ई लिखेंगे. देखिए RED रेड. BEG बैग. BET बैट. TED टेड. LEG लेग. GET गेट. PED पैड. REG रैग. JET जेट. ओके, अब है फाइंड द ऑड वन. अब जैसे हमने वहाँ पर सर्कल बनाए थे जो अलग था, वैसे ही हम यहाँ पर भी सर्कल बनाएंगे जो अलग है. देखिए RED रेड. इसमें भी ई है. BED बेड. इसमें भी ई है. LED लेड. इसमें भी ई है. अब SAD सैड. अब इसमें क्या आ गया? ए
तो हम किसके ऊपर सर्कल बनाएंगे? चलिए, अब फैटी, फैट, इसमें ए है। GET, गेट, इसमें ई है। LET, लेट, इसमें भी ई है। NET, नेट, इसमें भी ई है। तो किसमें ए है? इसमें फैटी, फैट। तो हम इसके ऊपर सर्कल बना देंगे। अब है TEN, टेन, HEN, हैन, HAT, हैट, DEN, डेन। अब कौन सा अलग हुआ? किसमें ए आ रहा है? इसमें आ रहा है HAT, हैट। इस पे सर्कल बना दिया। ओके, चलिए, अब आपको जो हमने वोवल्स ई की स्पेलिंग रीड करी थी वो आपको लर्न करना है। ओके, थैंक यू।